गंदा आउन दिया ना यही पता नहीं कितना पीन दिया निरा ही मूत आउन दिया निरा ही मूत ऐसे जी नालो की कुड़े आवा बंदा मार जावे ते नालो गलती करती वोट पा के सीवर वाला पानी आंदा पिया वा सीवर दा पानी मिक्स हो गए लोकी पानी पींदे पे आ बच्चे बीमार पे आ जिन्ने छोटे मोटे हस्पताल सिहाड़े विच हैगे आ बच्चे उत्थे हस्पतालां दाखल आ जिन्ने मेडिकल स्टोर ने उह भरे होए आ पर साडी सरकार साडा MLA सुत्ता पिया वा MLA नूं कहा गया वा कि वीर जी जे हफ्ते दे अंदर जे पानी साफ ना होया ते तुहाडे घर अहीं घेराव करांगे जिहड़ा पानी गंदा साडे बच्चे पींदे पए आ महिलावां पींदियां पईआं अहीं पीने पए आ उह पानी तुहानूं पिया के आवांगे तुहानूं तुहाडे परिवार समेत ਤੁਹਾਡਾ ਲੱਗੇ 10 ਕਰੋੜ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਲੱਗੇ 100 ਕਰੋੜ 100 ਕਰੋੜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਇੱਕ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੇਡ ਸਕਦੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਵਾ ਭਾਵੇਂ ਪਿਆਰ ਨਾ ਕਰੋ ਭਾਵੇਂ ਘਰਾਵ ਕਰਕੇ ਕਰੋ ਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਤਾਂ ਕੀ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੀਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਆ ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਵੀ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵਾ ਕਿ ਜੇ ਇੱਥੇ 5-10 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਏਗਾ ਨਾ ਤੂੰ ਬਚੇਗਾ ਨਾ ਤੇਰੀ ਕੁਰਸੀ ਬਚੇਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਰਮਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ BJP ਦੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਵਾਲੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕਿਤੇ ਬਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਝੂਠਾ ਬੰਦਾ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਔਰ ਉਹਨੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਝੂਠਾ ਬਣਾਤਾ ਆਪਣੇ ਵਰਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਬਾਰ ਬਾਰ ਜੇ ਗੱਲ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਿੰਗਲਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 1% ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ 1% ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਢ ਕੇ ਮਰਾ ਮਾਰਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਜ਼ਾ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆ ਜਿੱਦਣ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਲੱਥੇਗੀ ਥੱਲੇ ਜਿੱਦਣ 5 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋਣਗੇ ਇਹ 7-8 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਕਰਜ਼ਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਜਾਣਗੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ 92 ਹੀਰੇ ਜੋ 2 ਹੀਰੇ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਾਤੇ ਠੀਕ ਹੈ 2-3 ਹੀਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਡਾਣੇ ਆ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੇ ਸਿਰਫ ਉਹ ਬੰਦੇ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਂਗਲੀ 'ਤੇ ਨੱਚ ਸਕਣ ਦੱਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਬਹਿ ਰਿਹਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾ ਆਫਿਸ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਰੰਜਿਸ਼ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਬਦਲੀ ਵਰਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਚੱਲ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਤਮਾਮ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਹਰਜੀਤ ਗਰੇਵਾਲ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਹਲਕਾ ਵੈਸ਼ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਿਖਾਵਾਂਗੇ ਹਲਕਾ ਵੈਸ਼ ਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿ MLA ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁੰਮਸ਼ਾ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ BJP ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਸ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਸੈਕਟਰੀ ਨੇ ਰਮਨ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ MLA ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਗੁੰਮਸ਼ੁਦਾ ਦੇ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ ਆ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਰਮਨ ਜੀ ਨਾਲ ਰਮਨ ਜੀ ਕੀ ਅਜਿਹਾ ਕਾਰਨ ਬਣ ਗਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਪੋਸਟਰ ਫੜ ਕੇ ਕੰਧਾਂ 'ਤੇ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹੋ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਦੇ MLA ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਧੂ ਗੁੰਮਸ਼ੁਦਾ ਗਏ ਨੇ ਕੀ ਕਾਰਨ ਕੀ ਬਣਿਆ ਵੀਰ ਜੀ ਪਿਛਲੇ 4 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 80, 81, 82, 83, 84 ਵਾਰਡ 'ਚ ਔਰ ਅੱਧੀ ਵਾਰਡ 85 ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਗੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾ ਸੀਵਰ ਵਾਲਾ ਪਾਣੀ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਵਾ ਸੀਵਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮਿਕਸ ਹੋ ਗਏ ਲੋਕੀ ਉਹ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਪਏ ਆ ਬੱਚੇ ਬਿਮਾਰ ਪਏ ਆ ਜਿੰਨੇ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਹਸਪਤਾਲ ਸਿਹਾੜੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ ਬੱਚੇ ਉੱਥੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦਾਖਲ ਆ ਜਿੰਨੇ ਮੈਡੀਕਲ ਸਟੋਰ ਨੇ ਉਹ ਭਰੇ ਹੋਏ ਆ ਪਰ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡਾ MLA ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਵਾ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਰੋ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਵੀ ਕੰਪਲੇਂਟਾਂ ਪਾ ਲਈਆਂ ਵਾ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਭਾਅ ਜੀ 2 ਦਿਨ 1 ਦਿਨ 4 ਦਿਨ 3 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਅਲਟੀਮੇਟਮ 7 ਦਿਨ ਦਾ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਨੂੰ MLA ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਵਾ ਕਿ ਵੀਰ ਜੀ ਜੇ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੇ ਪਾਣੀ ਸਾਫ਼ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਅਸੀਂ ਘਿਰਾਵ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਗੰਦਾ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਪੀਂਦੇ ਪਏ ਆ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਪੀਂਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਅਸੀਂ ਪੀਂਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਉਹ ਪਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮੇਤ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੋਟੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸੜਕ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਈ ਗਲੀ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਈ ਲਾਈਟ ਦੀ ਉਹਦੀ ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਪਾ ਲਾਂਗੇ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਬਣ ਜੇ 10 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਬਣ ਜੇ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਬਣ ਜੇ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆ ਉਹ ਹੀ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਪੀਣਾ ਵਾ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰਾ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲੱਗੇ 10 ਕਰੋੜ ਤੁਹਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਲੱਗੇ 100 ਕਰੋੜ 100 ਕਰੋੜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਇੱਕ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਾ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੇਡ ਸਕਦੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਵਾ ਭਾਵੇਂ ਪਿਆਰ ਨਾ ਕਰੋ ਭਾਵੇਂ ਘਰਾਵ ਕਰਕੇ ਕਰੋ ਪਰ ਗੱਲ ਕਹੀ ਰਮਨ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵੀਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਉਹ ਸਵੇਰੇ 9 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮੀ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਫ਼ਤਰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ
मेरे साथी किन्ने उन्होंने मिल के आए आ, किन्ने महल्लों में लुकी जाके उन्होंने मिल के आए आ, और लगभग हर महल्ले प्रधान ने निकल के पोस्टा पाइया वा, हर महल्ले जाके जाके कारपोरेशन जाके कंप्लेंटा पाइया वा। जे अं लोगों को वोटा लैन वास्ते लोगों की गलियां जाने, लोगों के घर जाने, लोगों के महल जाने तो की अं जो पानी गंदा आ रहा इन्नी वड्डी समस्या वा। जे कल इतने कोई बच्चा मर जाता वा तो की डॉक्टर जसबीर जिम्मेवार आ? ये डॉक्टर होने के बावजूद उन्होंने समझ नहीं लगती भी कि किहड़ा काम हो रहा वा कि जिते पांच दस लोगों की मौत हो जाती है तो तेरा की हाल होएगा, ना तू बचेगा ना तेरी कुर्सी बचेगी। गल करी डॉक्टर साहब की, डॉक्टर साहब कहते हैं भी मैं तो असली डॉक्टर आ, पहले तो नकली डॉक्टर से हूँ मैं असली डॉक्टर आया वा। लोगों का जो दुख दर्द आ, लोगों की जी बीमारी आ, लोगों की मैं चंकी तरह समझदा वा कि बीमारी है, किसू की प्रॉब्लम आ। जे जे पहला नकली डॉक्टर सी तो लोगों ने इन्हों भुआंगे बाहर मारिया, लोगों ने तुम्हें कुछ कितिया बिना कुछ तुम ना पंच ना सरपंच ना तो कौंसलर तुम मैंडेट देता कि तुम आओ नवा बंदा आए तो हाँ सुने, पर तुम दो महीनों के मुछा वट दे जाते अपने, पर तुम कुछ भी नहीं किया, किसी बंद वास्ते कुछ भी नहीं किया, हल्के बंद वास्ते तुम गल् करनिया या फोटो खिचाणिया तो छोटी मोटी गल है, फोटो जरा मर्जी खिचा सकता वा कि दस बंदे कट्ठे किए नवा एम एल ए बनया उन्होंने फोटो खिचा के पाती अखबार से यह काम कर लिया, पर जो मेन काम आ ये काम होना चाहिए वा। छियाडे का काम यह इन्ना वाला अंदोलन होएगा छियाडे जी पूरे अमृतसर होएगा तो इन्होंने अपनी सीट छड़नी पेगी। सूँ जी सीट का मतलब नहीं, सूँ आम आदमी पार्टी का मतलब नहीं, किसी पार्टी की कोई गल नहीं, अं सारी पार्टियों नाल लग चलेंगे। ये पानी जो गंदा आ रहा बच्चे पी रहे हैं ये पानी साफ करवाना ही करवाना है। और गल करी रमन जी, असं अक्सर देखते भी डॉक्टर जसबीर सिंह संधू जो कि हल्का बैठ से एम एल ए भी ने, हमेशा ही असं देखते हैं अपन जो पोस्टा पाते हैं भी इलाके विकास दियाँ इलाके उद्घाटन दियाँ, फिर तुम कह रहे हो भी इलाके मिलते नहीं है। वीर जी मैं भी इस इलाके रहना वा, मैं छियाडे का वसनीक हैगा वा, छियाडे के बच्चे बच्चे जानता वा, सारे प्रधानों जानता वा, सारे इलाके जानता वा। मैनू छियाडे कोई विकास सही मायने च मैं उन्होंने गलत इल्जाम नहीं लाता, दो महीने विकास होता नहीं आ, विकास में टाइम लगता वा, अं टाइम देने तैयार हाँ कि विकास करो लोगों की मदद करो, पर जो मेन काम आ जोड़ा पानी का मेन काम आते एक दिन क्ढना भी औखा वा, पानी रोज़ साफ बच्चों चाहिए ही चाहिए वा। विकास एक अड्ड चीज़ हैगी तो गली बनानी सड़क बनानी आपरों पैसे आते बनाई जाओ कोई गल नहीं, पर पानी अज ही सू साफ चाहिए वा। असं अक्सर देखते भी ज़्यादातर पानी जोड़ा बहुत जरूरी है क्योंकि पानी जेकर गंदा होगा तो साढ़े बच्चे जो बीमार हो जाएंगे, कोई भैन भरा रिश्तेदार आता वो भी सूँ जो कहेगा भी तुम्हें कि इलाके रेंदे जे इलाके का पानी बहुत खराब आ खास करके। तो डॉक्टर साहब की गल करी, डॉक्टर तो खुद डॉक्टर ने, उन्होंने पता वा भी गंदा पानी पीने कि बीमारी लग सकती है। इस गल का तो रोना वा कि खुद डॉक्टर होने के बावजूद भी इस गलू सीरीयस नहीं लेंदे पे, उन्होंने एक गल सीरीयस लेना चाहिए वा। एक ही क्वार्टर में एक बंद की मौत हुई आ, अं सवेरे भी उन्होंने घर गए ही घर मिले नहीं आ, अं पूरी पुनिशान करते पे हैं कि उसकी वजह किस वजह ना वा। उन्होंने महल वाले का कहना यो ही आ कि गंदा पानी पी के बीमार होया वा, टट्टियां उल्टियां लगिया और मर गया वा, और यह काम यदा जवाब जरा वा एम एल ए साहब देना पेगा। मैं इस तुम होर इलाके गंदा पानी आ रहा वा, कि लोगों मुश्किल आ रही ने? छियाडे दंजे वार्डा में, छियाडे मंडल दंजे वार्डा में गंदा पानी आ रहा। करतार नगर के साडे बंदे है प्रधान जी, उन्होंने सारे लेडीज़ खिलार के पानी सामने दिखा के बहुत रौला पाया वा, और परसों हाँ इतने भी मीटिंग कराई अपना ओम जी पार्क में भी, उदो भी भखने के कुछ लोग आए हैं, उन्होंने भी आगे दसिया वा कि इतने के लोग साढ़े बहुत ज़्यादा पानी गंदा पीते पे आता हल करो, तो एम एल ए साहब बुलाया वा, पर यह टैंपरेरी टाइम पास करते पे आ लोगों, सिर्फ खाली जिमें झूठ बोल के सरकार बनाई उवें लोगों झूठ दोबारा बोली जाते पे। वर्मा जी सारे हल्के कह रहे हो भी कुछ वार्डा जरा वा पानी बहुत गंदा आ रहा, लोगों पीने से मुश्किल आ रही है, जितने एम एल ए साहब रेंगे ने कि हल्का वा या कि वार्ड च रेंगे ने? भी एम एल ए साहब रेंगे ने घनूपुर काले रोड के उपर, जोड़े लोग तो ताकतवर ने पैसे वाले ने उन्होंने तो 500-600 फुट से बोर कराया हुआ वा, वो तो पानी पी लेंगे। हूँ जो मजदूर बंदा वा जो सवेरे 400-500 दिहाड़ी मांग लिया वा बच्चों को खवादा वा, वो गंदा पानी पी के बच्चों को दवाई के पैसे दे कि रोटी खवाए उन्होंने? तो गल करी डॉक्टर साहब की, डॉक्टर साहब कहते हैं भी मैं बड़ी वड्डी जित मैं जो लोगों ने प्यार दिता वा, बड़ी वड्डी जितना जो मार्जन जितते वा, हल्के के जो कि एम एल ए मंत्री ने कांग्रेस के डॉक्टर आके मार उन्होंने हरा के बड़ी वड्डी जित प्राप्त की, लोगों ने प्यार दिता अपना मैं प्यार तो लोगों ने दिता वा, प्यार लोगों ने उन्होंने दिता, प्यार लोगों ने गुस्सा कढ़िया डॉक्टर से, लोगों ने पिछले डॉक्टर राजकुमार से गुस्सा कढ़िया वा, तुहानूं मौका दिता वा, तुसीं मौके का फायदा चुको, पर तुहानूं मौके का फायदा यह नहीं है कि तुसीं 2-4 घंटे जाके एसी रूम से बैठो तो मुछां नूं वाटा दो तो रमाना घूमो फिरो तो वापस आ जाओ, ये काम नहीं। लोगों का सेवा तुहानूं करनी पैनी आ, जे सेवा नहीं करोगे तो कुर्सी थल्ले थोगे। गल करिए रमन जी नशे की गल, मुद्दा बड़ा गरमाया होया वा, नशा गल करिए। पहले जो सरकार हमेशा इल्जाम लगते थे भी बिक्रम सिंह मजीठिया माझे जरनैल जो कि नशा बेचते हैं, चिट्टे का व्यापारी भी कहता सोते हूँ जेल च बैठे ने, मैंने हूँ दसो नशे का की हालात की ने, हूँ नशा किनों घटिया जा वध्या किनों? नशे की भाजी बहुत बुरी हालत है, तो मैंने भी पूछना, मैं तो चलो इतने इस इलाके का है वा मोहतवर बंदा वा, तुम किसी बंद बच्चे बच्चे पुछ लो जिहड़ियां सब तो ज़्यादा नशे तो दुखी होंदियां जनानियां, औरतों पुछो कि उन्होंने घर की हालत है, मर्द की करते पे, बच्चे उन्होंने की करते पे, छोटे छोटे बच्चे 15-15 साल
साल के बच्चे 16 साल के बच्चे नशा वेचते भी पे आ नशा करते भी पे आ। एक पैसे का भी फर्क नहीं है, सिर्फ दिखावा किया आम आदमी पार्टी ने, दिखावा करके सरकार बनाई झूठ बोल के। दुनिया का सब तो व्डा झूठा बंदा केजरीवाल और उन्हें भगवंत मान को भी झूठा बनाता अपने वर्गा। तुम किस तरह कह रहे हो बार बार जो गल इल्जाम लग रहे हैं आम आदमी पार्टी के, तुम देखा पिछले दिन कि सिंगला जो मंत्री ने उन्होंने 1% की होंगे वा 1% कमीशन से भी जरा उन्होंने कट के मरा मारिया मंत्री उन्होंने जो सज़ा कर दी गई है, की कहना चाहोगे इतने? वीर जी तुम पत्रकार जे तुम बच्चे नहीं, मैं राजनीति है मैं भी बच्चा नहीं है। 1% की गल नहीं है, जदों ये जो मंत्री बनते हैं ना जदों अपना इन्होंने टिकटा वंडिया ही उस टाइम पर भी इल्जाम लगा ही टिकटा पैसे इन्हें वंडिया गई हूँ। मंत्री को कीमत 2% मंगया 5% मंगया मंत्री इन्होंने नहीं दे सकया तो उन्होंने कानून मार के टंगता सामने कि उन्हें लगता जी उन्होंने कान मार के टंगता इन्होंने, क्योंकि 92 इन्हों को MLA गया भावें 4-5 होर टंग देना इन्होंने फर्क नहीं पैंदा। इन्हों के पैसे जोड़े है ना वो पंजाब के मंत्री को नहीं जाने, इन्हों के पैसे जोड़े 2 नंबर दे सीधे दिल्ली जाने वरते जाने गुजरात में, वो वरते जाने हिमाचल के, इन्हों पंजाब का मतलब नहीं है, सिर्फ पंजाब को खाण का मतलब आ। 3 लाख करोड़ पंजाब के कर्जा वा जिदन ये पार्टी लथेगी थले, जिदन 5 साल पूरे होणगे 7 तों 8 लाख करोड़ रुपया कर्जा पंजाब नूं दे के जाणगे आम आदमी पार्टी। पर गल करी केजरीवाल साहब दी, केजरीवाल साहब कहिंदे सी वी पंजाब दे हीरे मिल गए ने, 92 हीरे ने, बहुत मुल दे जिहड़े बड़े वधिया बंदे मिल गए ने, चंगे इंसान मिल गए ने। 92 हीरे जो 2 हीरे दे इन्हां ने डाते, ठीक है 2-3 हीरे नाल होर डाने आ। केजरीवाल जी ने सिर्फ वह बंदे अगे लैके आंदे आ जिहड़े उन्हां दी उंगली ते नच सकन, अपने आप कोई साडा जिहड़ा जसबीर सिंह आ जां इत्थे कुंवर विजय प्रताप सिंह बड़ा नाम जी, वो जी बनेगा जी अपना मंत्री बनेगा, कुछ नहीं बनया। वो वजह की गई है, वो वजह यो आ कि जिहड़ा बंदा काम करने वाला वा उन्होंने थले सुटता वा, जिहड़ा उन्हां दी उंगल ते नचेगा, जिहड़ा पैसे दिल्ली पहुँचाएगा उही उन्हां दा मंत्री रहेगा, उही उन्हां दा MLA रहेगा। इस तरह तो नहीं लगता कि रमन जी तुम BJP के विरोधी धर वाले जे कि आम आदमी पार्टी कि बनाव करने की कोशिश नहीं कर रहे कहते? देखो जी पार्टी ने हर पार्टी ने दूजी पार्टी ने कमियां दसनिया होंगे वा। मैं पंजाब रहना, मेरा कारोबार दिल्ली भी है वा, मेरा दिल्ली में लगभग 1 महीने 1 हफ्ता चक्कर लगता वा। हूँ जिहड़े दिल्ली के झूठ ने इत्थे बोले ही पंजाब सरकार बना लग्या वो झूठ मैं सारे जानता हाँ, जिन्ना मेरा वस चलिया मैं जोर लाने की कोशिश की, पर लोग कांग्रेस तो लोग अकाली दल तो अके पे सी, लोगों को ऑप्शन कोई है नहीं सी, ते लोगों ने इन्होंने मैंडीडेट देता। बाकी मेरा मैं कहना वा कि 5 साल जिहड़े सरकार पूरे कढे उहदी वजह की आ कि 5 साल जिहड़े लोगों के पैसे साडे लगे आ, इलैक्शन पैसे टैक्स के पैसे साडे लगते आ, जे सरकार टुटदी आ तो जिहड़ा काम नुकसान आ वो देश का वो पंजाब का पंजाब के लोगों का होना वा। सरकार चले पर लोगों की सेवा करके चले, झूठ जिन्हें बोले आ उन्हें रहा अगों झूठ होर ना बोलन। रमन जी असं देखिए भी तुम्हें पहले अपने फेसबुक से पोस्ट पाई थी डॉक्टर साहब की, डॉक्टर साहब जो हल्के MLA गुमशदा ने, उस बाद पोस्ट लाने शुरू कर दिए, कि लगता इस असर होगा? वीर जी असर होया वा, परसों के अं लगे हुए हैं, परसों के सू कुछ मिठिया मिठिया धमकिया भी आदि पा, कुछ साडा लोग बहसते भी पे लड़ते भी पे आ, तो डॉक्टर साहब ने भी माड़ा मोटा हिलजुल चालू की आ, पर हिलजुल असल विहावे चालू की आ। जो मेन मोटिव आ, मेन मोटिव गंदे पानी का वा, उन्होंने सीवर साफ कराने वा, उत्ते पैसे लगने आ, उत्ते साड़ी एनर्जी लगनी आ, वो असल उन्होंने पता ही नहीं कि काम मेरा जो मेरी पावर है MLA की पावर है मैं की कर सकता वा। उन्होंने पहला समझाना पैना कि MLA की पावर है, MLA काम कर सकता वा, फिर यह काम होएगा। वो डॉक्टर साहब हिला रहे हैं तो परसों चो तो डॉक्टर पूरी तरह हिलावे तो फिर ही साडा काम होएगा और पानी शुद्ध ही पीवेंगे। ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद जी। तो हम गलबात करेंगे कौंसल साहब नाल ने करतार नगर के, अरविंद भाजी किस तरह देख दौ तुम कौंसल ढाडे इलाके के, ढाडे इलाके का सुने भी उतों का भी पानी जो बहुत गंदा आ रहा वा, की कहना चाहोगे? तो बिल्कुल तुम सही सुने, असी बहुत कंप्लेन डिपार्टमेंट न कीतियां, लेकिन डिपार्टमेंट के सिर के उत्ते कोई जू नहीं सरकी हर के, असी कमिश्नर साहब तुहानूं पता अमृतसर है नहीं, मेयर जिहड़ा हैगा इसलिए आम आदमी पार्टी का हैगा, कभी हाउस की मीटिंग नहीं हुई, हाउस के असी कोई अपने इलाके का मुद्दा नहीं उठा पाए, लेकिन असी ये जिहड़ा साडी हुण नवां MLA बनिया नवी जिहड़ी सरकार बनी आ उहनूं असी जगाउण की पूरी कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जे सरकार जागेगी, क्यों सरकार ने लोगों नाल वादा किया कि असी चंडीगढ़ नहीं रहांगे लोगों के बीच रहांगे, जो रमन जी कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं कि MLA सानूं लोगों के बीच नज़र नहीं आता, सानू लभना पै रहा लभदा नहीं है, साडियां प्रॉब्लम्स की ने, प्रॉब्लम एक निक्की जी है कि पानी सानू साफ चाहिए, जेड़ा कि अज तो 6 महीने पहला आउंदा सी, अज 6 महीने पहला बहुत वधिया पानी, पानी की वधिया गंदे पानी की बहुत वधिया निकासी सी, लेकिन अज बिल्कुल उल्ट पानी बिल्कुल गंदा पानी पीने मिल रहा लोगों, लोग बीमार हो रहे हैं,
और लोगों के लोगों को रोज़गार नहीं है, लोगों को अपने इलाज के पैसे खर्चने पै रहे, दुखी इस करके। रमन जी सॉरी रविंदर जी की कहना चाहोगे अभी देखते भी ताला कहड़ा करतारनगर या पोश एरिया वा सब बड़े बड़े चंगे लोग रेंगे ने, यह नहीं भी अगर तुम भाजपा के कौंसल जे तो उस इलाके विकास नहीं होगा, क्योंकि वोटा पाइया लोगों ने है कि लोगों का बदलाव लिया, हर किसी ने वोट पाई है चाहे मुलाजम है चाहे हर एक वर्ग का वा है कि लोगों ने बदलाव लिया, लोग बदलाव चाहते थे, फिर लोगों ने मित्रा क्यों हो रहा, लोगों ने क्यों नहीं काम हो रहे, पानी जो सब तो मेन काम आ, हर आए आए गए ने हर चीज़ गर्मी बहुत हर किसी ने पानी पीना, किस तरह लोग गुजारा करते होंगे? लोगों का गुजारा इसलिए बहुत मुश्किल आ, सब तो पहला तो पंजाब के लोगों को इन्होंने कहा असी रोज़गार देवांगे, कोई रोज़गार नहीं दे रहे, कोई वो वास्ते कोई आश्वासन भी नहीं दे रहे, लोगों को इन्होंने कहा कि भैणों एक एक हज़ार रुपया असी उन्होंने खाते पावे, अज उसका नाम नहीं लेंगे, ठीक है, होर बहुत सारे वादे जड़िया गरंटियां दित्तियां सी इन्हां ने, कोई गरंटी भी एक भी गरंटी का ना नहीं लेंदे कि असी ए वाली गरंटी पूरी करांगे। दूसरा कहा कि नशा मुक्त पंजाब करांगे, रिश्वतखोरी हर दफ्तर दे विच नहीं होगी, लेकिन अज सारे काम ज्यों दे त्यों ही हैं, बल्कि वधे ही होणगे घटे नहीं हैं। अज क्राइम की पोजिशन की है तुसी देख लो, क्राइम जिहड़ा पिछले जिहड़े जदों दी सरकार बनी आ डबल आ, अज आम आदमी आम आदमी तुम देखना 10 बजे तो बाद सड़कों उत्ते रश तुहानू किन्ना घट मिलेगा, मेन शाड़ा चौंक ही देख लेना, उत्ते भी जिहड़ा पहला रश डबल चार गुणा वध हुंदा सी उस तो घट तुहानू मिलेगा अद्धे तो घट, क्यों? क्योंकि क्राइम बहुत ज़्यादा वध गया, वो इस करके वध गया सरकार नू लोकां ने चुनिया सी, लोकां ने इन्हां दे पढ़े लिखे MLA चुने सी, एक DGP रिटायर्ड चुनिया सी, लेकिन इन्हां ने उन्हां नू मंत्री नहीं बनाया। मैं पूछना चाहना कि तुहाडे को 12 MLA डॉक्टर होण, एक DGP रिटायर्ड होवे, ते तुसी MLA मंत्री केड़े बना रहे जे, कैबिनेट केड़े मंत्रियों नू तुसी प्रेफरेंस दे रहे जे, एक क्वेश्चन मार्क है इन्हां दी सोच दे उत्ते, क्योंकि जे DGP रिटायर्ड आ ते उहदा एक्सपीरियंस लैना चाहिए सी, इन्हां नू उहदा एक्सपीरियंस वरतना चाहिए सी उस वास्ते, अज कानून व्यवस्था खराब आ लेकिन कानून मंत्री कोई होर आ, ये सारे क्वेश्चन मार्क है इन्हों का, मतलब इन्हों की जी सोच है पंजाब प्रति नहीं हैगी, इन्हों की सोच किसी होर प्रति है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद जी। ये असी गलबात की भाजपा के कार्यकर्ता, तुम देखिए भी अज्ज वड्डी तादाद में जो कि हलका वैस्त जे MLA ने डॉक्टर जसबीर सिंह संधू उन्होंने जेडे कि गुमशाला के पोर्टल लगाए गए हैं, उन्होंने कहा गया भी डॉक्टर जेडे डॉक्टर जसबीर सिंह संधू जेडे कि MLA ने अपने हल्के दे अपने हल्के नहीं आ रहे, काफ़ी दिन तो लोगों को मुश्किल आ रही है, मेन गंदे के पानी की जी प्रॉब्लम काफ़ी आ रही है, जेडे कि भाजपा कर्ता ने उन्होंने कहा गया रमन कुमार वालों कहा गया कि जेकर इस चीज़ का जरा मसला नहीं हल हों तो जरा इस तरह जो संघर्ष है वो करते रहेंगे, देखना गया भी हूँ कदों तक जरा गंदे पानी का जरा हल कदों तक होंगे वा, तो डॉक्टर जसबीर कदों तक लोगों की जीडिया मुश्किल सुनते हैं। इसी गलबात की जो कि भाजपा के कार्यकर्ता ने रमन कुमार उन्होंने वालों जो कि आम आदमी पार्टी के हलका वैस्ट के जो MLA डॉक्टर जसबीर सिंह संधू उन्होंने जो इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो जोड़े ने अपने हलका वड़ते नहीं अपने हल्के विकास नहीं करते और गुमशाला जो पोर्टल लगाए गए हैं, तो हम गलबात करेंगे फोन से डॉक्टर साहब ना डॉक्टर जसबीर सिंह संधू ना उन्होंने पूछते हैं फोन से गलबात करके भी की कहना की है इस बारे, डॉक्टर साहब गल करना बहुत जरूरी है, डॉक्टर साहब फोन लगा दिता गया वा, गलबात करेंगे डॉक्टर साहब ना, पूछेंगे भी की मामला की है सच्चाई किन्नी क्या जी, क्या यार भी डॉक्टर साहब अपने हल्के जा रही ने जब विकास नहीं कर रहे। हाँ जी डॉक्टर साहब सत श्रीकाल जी, हरजीत गरेवाल बोल रहा जी पंजाबी लोग चलन तो पत्रकार, सत श्रीकाल भाजी सत श्रीकाल। डॉक्टर साहब एक ढा क्वेश्चन लेना वा भी जो हल्के भाजपा के कार्यकर्ता ने रमन कुमार उन्होंने वालों जो ढे हल्के हल्का वैट्स पोस्टर लगाए गए हैं गुमशाला के, की कहना ये बारे? देखो जी हल्के दे जो प्रोग्रेस हो रही है तुसी भी देख रहे हो कि रोज मेरिया पोस्टा पै रही है, रोज उद्घाटन हो गया 2-3 दिन तक गुरु की बडाली, बाकी मैं काम रूटीन च हो रहा है, ऑफिस रूटीन च बह रहा मैं 10 तो 1 मैं ऑफिस रूटीन च बह रहा, यूनिवर्सिटी सामने का ऑफिस आ, बिल्कुल पता नहीं केड़ी गल तो राजनीतिक रंजिश रखते हुए मेरे नाल ऐदा की कोई जी विचारधारा बदली वरती जा रही है, लेकिन मैं मेरे ऑफिस कैमरे आ, मैं कितने डेट सारा कुछ है, मेरे को रूटीन वाइज मेरा काम जा रहा है, इन्हें पता नहीं किहड़े कैमरे ना देखदा मैं, पर डॉक्टर साहब मैनूं इह थोड़ा दस दिओ भी जिहड़ा तुहाडे हलके च किते इलाके च गंदा पानी आ रहा किते, गंदे पानी की तकलीफ काफी ज्यादा है, पर ओहदे वास्ते असीं प्रबंध भी कर चुके हैं, जेई साहब ना एक्सीन साहब ना होर भी जिहड़े प्रबंधकी अफसर ने सारे नाल गल हो चुकी है, हुण जिहड़ा इन्ने लंबे समय दा गंदा पानी थोड़ा बहुत मिक्स हो के एक दो जगह ते आ रहा, ओहदे वास्ते सारी टीमां लगियां होईयां, क्योंकि पॉइंट जिहड़ा ओह लभेगा ते फिर ही सारा कुछ ठीक हो पाएगा, लेकिन टीमां साडियां लगियां होईयां। बिल्कुल यार, ते डॉक्टर साहब कदों तक जिहड़ा इह गंदा पानी जिहड़ा इह कदों तक ठीक हो जाएगा, क्योंकि मेन पानी जिहड़ा लोकां दी पीण दी मुश्किल आ रही है, क्योंकि सब तो जरूरी है पानी
ਜੇਕਰ ਪਾਣੀ ਗੰਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਜੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਦੇ ਨਾਲ ਗੰਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਲੱਗ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਮੈਂ ਨਾ ਪਰਸੋਂ ਓਮਜੀ ਪਾਰਕ ਛਿਆਟਾ ਵਿਖੇ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੇਰਾ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਛਿਆਟੇ ਦੇ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਨਿਵਾਸੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਾਸ਼ਨ ਵਾਸ਼ਨ ਦਵਾਇਆ, ਮੌਕੇ ਤੇ ਜੇਈ ਸਾਹਿਬ, ਵੈਕਸੀਨ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸੱਦੇ ਗਏ ਆ, ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਇਹੋ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਥੋਂ ਵਾਟਰ ਸਪਲਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮਿਕਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਪੁਆਇੰਟ ਲੱਭ ਕੇ ਤੇ ਜਲਦੀ ਕਵਰ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਊਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ 1 ਤੋਂ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਮੰਗਿਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਸੰਬੰਧਕ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ, ਕਿਉਂ ਸਾਡਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਚੈਨਲ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਵਰਛਾ ਲੈਣਾ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਹੈ ਇਸ ਸੰਬੰਧ 'ਚ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਅਸੀਂ ਵਿਰੋਧੀ ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਬਣਦਾ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ MLA ਜੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਬਣਦੀ ਸੀ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਹੈ, ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਸਲ ਆ ਜੂਗਾ। ਧੰਨਵਾਦ ਵੀਰ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਇਹ ਸੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਹਲਕਾ ਬੈਠਦੇ MLA ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਜਸਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫੋਨ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਰਸ਼ਨ ਲਿਆ ਗਿਆ ਵੀ ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਹੈ, ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੈ, ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੰਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਹੱਲ ਹੋਏਗੀ, ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਵਾਇਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਗੰਦੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਵਾ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਿਆ ਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਤੁਸੀਂ ਪੋਸਟਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ, ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਹੱਲ ਹੋਏਗੀ? ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਮੈਂ ਹਰਜੀਤ ਗਰੇਵਾਲ, ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕ ਚੈਨਲ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ।